देसी जुगाड़ से माटी फल उगाए, कुछ इस तरह से इसको लेना है और माटी फल को इसको केमिकल में डुबा देना है। डुबाने के बाद इस ब्लैक केमिकल में लगा देना। लगाने के बाद कुछ इस तरह से एलोवेरा कटिंग कर लेंगे। जैसे करने के बाद एक अंडे को डालेंगे। डालने के बाद इसमें कुछ इस तरह से इसको डालना है। डालने के बाद मिट्टी से ढक देना। डालने के बाद केमिकल को डाल देना है। केमिकल को डालने के बाद पानी फुहारा मारेंगे। पानी फुहारा मारने के बाद इसे अच्छी तरह से ढक देंगे। ढकने के बाद कुछ दिन बाद हमारा लड़के तैयार हो गया। लगने के बाद इसको निकालेंगे इसको कहीं और शिफ्ट करेंगे। या आप भी अपनी मम्मी पापा से शेयर करके वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन प्रेस कर देना अपडेट पाने के लिए। इसको अच्छी तरह से बड़े गमले में पैक करके और इसको अच्छी तरह से इसमें केमिकल डालेंगे। केमिकल डालने के बाद पानी फुहारा मारेंगे। पानी फुहारा मारने के बाद ये देख सकते हैं हमारे कुछ दिन के बाद पौधा फल देने लगा है।